Welcome to Business Coordinators. Today we are looking at the case M.H. Hoskot versus State of Maharashtra. आज हम देख रहे हैं केस जिसका नाम है M.H. Hoskot बनाम महाराष्ट्र राज्य. ये 1978 का केस है, सुप्रीम कोर्ट केस 1548. सब्जेक्ट: The present case is related to Article 21, 22, 39A, 126 and 412 of the Constitution of India. In this case, those circumstances have been discussed under which special leave to appeal can be granted. In this case, the right of appeal of the convict and the duty of jail authorities make available copy to the judgment. The duty of the government to provide legal services are also explained. तो इस केस में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के कई आर्टिकल्स हैं जिनके बारे में बात होगी. आर्टिकल 21, 22, 39A, 136, 142 और स्पेशल लीफ होती है जो जनरली हाई कोर्ट्स देते हैं सुप्रीम कोर्ट्स जाने में, और जो भी प्रोसीजर होता है जेल अथॉरिटीज़ का और दूसरे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का, उसको भी इस केस के फैक्ट्स में एक्सप्लेन किया गया है. So let's look at the facts of the case. The story of the prosecution is that the petitioner Mr. Madhav Hoskot was a reader in the Swarashtra University. So Dr. Madhav Hoskot reader the Swarashtra University. He approached Mr. Dabolkar, a block maker of Bombay, and placed an order to prepare embroidered seal in the name of Karnataka University Dharwad and forged a letter of authority purporting to which have been signed by the personal assistant of the vice chancellor and the said university, authorizing him to get the seal made. तो मिस्टर हॉस्कॉट ने ये किया कि इन्होंने एक फोर्ज लेटर बनाया जिसमें कि वाइस चांसलर का ऑथेंटिकेशन था कि ये सील बनवा सकते हैं. तो ये बेसिकली एक फर्जी सील बनवाने के लिए गए थे. तो लेकिन इनको पुलिस ने पकड़ लिया. सो द पुलिस रीच्ड ऑन द स्पॉट एंड अरेस्टेड मिस्टर हॉस्कॉट. द ट्रायल कोर्ट मैटर गया ट्रायल कोर्ट में. द petitioner was tried by the court of sessions and held as proved beyond reasonable doubt that the petitioner was guilty of grave offence charges, namely under section 417, read with section 511, 467, 468, 471, read with section 467 of the IPC. But the session court awarded a soft sentence of simple imprisonment till the rising of the court and some fine. तो ये बहुत सारी धाराएं लगाई गई मिस्टर हॉस्कॉट पे, लेकिन ट्रायल कोर्ट ने एक बहुत सिंपल सा इम्प्रिजनमेंट दिया उनको. उनको बोला कि जब तक कोर्ट उठ नहीं जाती एक दिन के लिए, तब तक आप बंदी रहेंगे, और उनको कुछ फाइन भी बोला गया. तो भाई मामला हाई कोर्ट में गया. टू अपील्स अगेंस्ट द डिसीजंस ऑफ द कोर्ट ऑफ सेशंस वर फाइल्ड. वन अपील वाज फाइल्ड बाय मिस्टर M.H. Hoskot दैट हिज कन्विक्शन, एंड अदर वाज फाइल्ड बाय द स्टेट एट द नाइव सेंटेंस. द हाई कोर्ट डिसमिस्ड द अपील सेइंग दैट द कन्विक्शन इन द allowance of the state's prayer for the enhancement and imposed rigorous imprisonment for 3 years. अब हाई कोर्ट ने बोला कि भाई ये एक दिन के लिए पनिशमेंट देने का क्या मतलब है, इतना सीरियस ऑफेंस है. तो उनको रिगरस पनिशमेंट दिया गया 3 साल के लिए. और हॉस्कॉट साहब को भी पता नहीं क्या सोचा था, वो एक दिन की सज़ा काट के भाई चुपचाप बैठ जाते. वो भी कहे कि नहीं, मेरे को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए. Anyways, matter आगे गया सुप्रीम कोर्ट में. Against the sentence of rigorous imprisonment for 3 years pronouncement by the High Court, Dr. M.H. Hoskot applied for the Supreme Court for special leave petition to in
1978 while in the court's judgment was pronounced in 1973. The explanation offered by the petitioner for condonation of delay was that the High Court granted a copy of the judgment of 1973 for him through the superintendent of Yerwada Central Prison, Pune, but it was never served to him. There is also nothing on the record which bears his signature in taken of receipt. The High Court's judgment. अब ये इन्होंने बोला कि भाई 1973 में ये हाई कोर्ट का फैसला आ गया था, 1978 में ये पेटिशन फाइल करना चाहते थे सुप्रीम कोर्ट में, इनको हाई कोर्ट का जजमेंट दिया नहीं गया, तो अब ये क्या करते. सो द सुप्रीम कोर्ट ऑब्जर्व दैट इन दीज सर्कमस्टांसेस इट मे बी सेड दैट द प्रिजनर्स वर सिचुएशनली एट द मर्सी ऑफ द प्रिजन ब्रास बिकॉज द पेटिशनर्स हैड अंडरगॉन हिज फुल टर्म ऑफ प्रिजन imprisonment during the lengthy interregnum, but it should be made clear that their right to appeal, which is a part of a constitutional process, resist illegal deprivation of liberty is in peril if the jail officials ipse dixit that the copies have been served. It has to be passed muster without a title of a prisoner's acknowledgement. However, the question before the Supreme Court was that whether the special leave or to appeal to the petitioner should be granted or not. पहली चीज़ तो मिस्टर बेचारे मिस्टर हॉस्कॉट को उनकी जो सज़ा की का ऑर्डर था वो ही नहीं दिया गया, उनको पता ही नहीं था कि उन्हें कितनी सज़ा काटनी है. उन सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस को ऑर्डर दे दिया गया था, वो कहीं फाइलों में दब गया, गायब हो गया, मिस्टर हॉस्कॉट को तक वो पहुंचा नहीं. खैर, इसके अलावा एक मेन क्वेश्चन था सुप्रीम कोर्ट के सामने. तो सुप्रीम कोर्ट के सामने ये प्रश्न था कि क्या स्पेशल लीव दी जानी चाहिए थी. Supreme Court observed that although the court had assigned a lawyer to render free legal service to the petitioner and argue the case on his behalf, Dr. Hoskot decided to dispense the legal assistance and he himself argued the case. He presented his case capably and with analytical precision, and his endeavor to controvert the correctness of findings of the court below. The Supreme Court listened to the petition at some length. Since the court in this last in the Indian pyramid of justice, a party in person elicits from the court extra solitude so that he may not suffer from the sense of handicap due to the absence of professional legal service. तो डॉक्टर हॉस्कॉट को भाई एक लीगल हेल्प दी गई थी, एक लॉयर दिया गया था, लेकिन उन्होंने डिसाइड किया कि नहीं, मैं खुद लड़ूंगा केस. तो उन्होंने बहुत अच्छे से लड़ा भी, जो भी बातें थीं वो प्रेसिजन के साथ कोर्ट के सामने रखी. तो इस बाकी काफ़ी सारी वर्डिंग्स हैं इसमें जो इम्पॉर्टेंट नहीं हैं, लेकिन अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट ने ये किया था कि इनकी ये मान लिया था कि भाई इनको जो हाई कोर्ट की के जजमेंट की कॉपी थी वो मिलनी चाहिए थी. ये चीफ सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस जो थे, जो जेलर थे, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है. सेकेंडली, अब इन्होंने क्राइम तो किया था तो डेफिनेटली उनको सज़ा मिलेगी, उनकी कोई सज़ा कम नहीं की जाएगी. थर्डली, प्रिंसिपल लेड डाउन इसमें ये हुए, इफ़ एन अक्यूज इज़ वेल क्वालिफाइड एंड अ पर्सन ऑफ अ गुड फैमिली बैकग्राउंड कमिट्स एन ऑफेंस फॉर अटेम्प्टिंग इशू ऑफ काउंटरफिट यूनिवर्सिटी डिग्रीज, द अवार्ड ऑफ सेंटेंस बाय सेशंस कोर्ट Till rising of the court is too lenient. भाई आप कैसा सेंटेंस दे रहे हो सेशंस कोर्ट को, बोला गया कि एक दिन के आप उसको खड़ा रख रहे हो कि राइजिंग ऑफ द कोर्ट तक आप खड़े हो जाओ, बस आपने
ऐसे तो हर कोई फेक डिग्री बनाने लगेगा अगर इतनी कम सज़ा होगी तो। और इसमें सेकंड पॉइंट बोला गया सुप्रीम कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट कैन ग्रांट स्पेशल लीव टू अपील इन सर्टन एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस इन व्यू ऑफ द कॉन्करेंट फाइंडिंग ऑफ द सेशन कोर्ट या द हाई कोर्ट। तो स्पेशल लीव हर किसी को ग्रांट नहीं कर दी जाती है, कुछ बेसिस होना चाहिए उसके लिए, कोई एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस होने चाहिए सेशन कोर्ट के या हाई कोर्ट के फाइंडिंग्स के अलावा, तब स्पेशल लीव ग्रांट की जाएगी। सो आई होप यू लाइक दिस कोर्स, दिस केस। वी आर गेटिंग गुड रिस्पॉन्स। सब्सक्राइब टू आवर चैनल, वी आर अपलोडिंग मोर कोर्सेज इन फ्यूचर, एंड गिव अस अ थम्स अप इफ यू लाइक दिस वन। थैंक्स एंड हैव अ ग्रेट डे। बाय बाय।